आप सभी किसी न किसी ने कहा होगा कि छींक मत रुकना वरना मौत भी हो सकती है, लेकिन क्या सच में छींक रुकने से कोई टपक भी सकता है? तो पहले समझो कि छींक आती क्यों है। जब भी हमारे नाक में से डस्ट पार्टिकल्स और जम्स जाते हैं तो ब्रेन के पास सिग्नल पहुंच जाता है कि अरे भाई कोई घुस गया, निकालो इन्हें। तब ब्रेन छींक की मदद से जम्स को बाहर निकाल देते हैं। और जब हम छींकते हैं तो उसकी स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर की होती है, मतलब इतना फोर्स और प्रेशर लगता है। और अगर तुमने छींक को रोका तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर रह जाएगा। इससे गले में छेद हो सकता है, कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखों की नसें लाल होकर फूल सकती है, ब्रेन में इन्फेक्शन भी हो सकता है। अरे बस कर भाई।